ये हमारा डॉगी है, इसका नाम मैंने गोपू रखा है, वैसे तो मम्मी शेरू बोलती है। और ये मेरी बुआ का चप्पल लेके आया और यहाँ पे रखा है इसने, मुझे नहीं पता क्यों, पता नहीं। आप चप्पल पहनेंगे क्या? एक बार ट्राई कर लो अगर तुम्हें चाहिए तो। मतलब इसने ये काटा भी नहीं है। और जब ये लेके आ रहा था मैंने इसके मुंह से छीनने की कोशिश की थी, पर इसने उस टाइम मुझे दिया नहीं। और अभी यहाँ पे रखा है इसने। क्या हो गया है? तुम बड़े हो चुके हो, अब यूँ नादानी भरे काम मत किया करो।